तो जी हाँ नाजरीन, किस किस को चाहिए एक सस्ता एसी जो कूलर से सस्ता हो और जो कूलिंग हो वो प्रॉपर एसी वाली हो। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ बहुत ही जबरदस्त किस्म का जापानी एसी लेकर आ चुका हूँ, जो कि सिर्फ और सिर्फ सोलर की एक प्लेट पर चलेगा। बिजली का खर्चा सिर्फ और सिर्फ 1.5 एम्पेयर होगा और प्राइस भी मुनासिब होगी। कूलर से सस्ता एसी दिखाने जा रहा हूँ। तो ये वो एसी है जिसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ 25,000 रुपए है। ये आपको 7 स्टार इलेक्ट्रॉनिक के तमाम डिस्प्ले सेंटर से मिल जाएगा। अगर इसके फीचर्स की बात की जाए तो फीचर्स बहुत ही कमाल के हैं। इस पे आप टेम्परेचर सेलेक्ट कर सकते हैं, थर्मोस्टेट कर लगा सकते हैं। इसके अलावा व्यूअर्स आप इसकी सर्विस खुद कर सकते हैं और ये 10 बाय 10, 10 बाय 12 के कमरे के लिए बहुत ही जबरदस्त है। आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं कि हमारे पास बेशुमार स्टॉक आ चुका है, जिसमें आपको जापानी, रशियन, अमेरिकन मुख्तलिफ कंट्रीज से हमारे पास इंपोर्ट आ